आज हम बात करते हैं। ये है एक बाइक का सिंगल सिलेंडर इंजन। इसमें पिस्टन, क्रैंकशाफ्ट, वाल्व और स्पार्क प्लग दिखाई देते हैं। इनटेक स्ट्रोक, पिस्टन नीचे जाता है और इनलेट वाल्व से हवा व ईंधन का मिश्रण सिलेंडर में प्रवेश करता है। कंप्रेशन स्ट्रोक, पिस्टन ऊपर आता है और दोनों वाल्व बंद रहते हैं। मिश्रण दबकर संकुचित हो जाता है। मिश्रण जलकर विस्फोट करता है और पिस्टन को जोर से नीचे धकेलता है। इसी से क्रैंकशाफ्ट घूमता है। एग्जॉस्ट स्ट्रोक, पिस्टन ऊपर जाता है और धुआं